मिस्टर पासवान साहब प्लीज फ़ोन उठाइए। आपका फ़ोन बहुत ही देर से बज रहा है पासवान जी। अगर आपके पास 1 मिनट का समय हो तो प्लीज़ 1 मिनट समय निकाल के अब प्लीज़ बात कर लीजिए, वरना ये फ़ोन कट जाएगा पासवान जी और बाद में पछताना पड़ सकता है आपको। इसलिए कृपया करके 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए। मिस्टर पासवान साहब प्लीज पिकअप द कॉल। प्लीज फ़ोन उठाइए। मिस्टर पासवान साहब प्लीज फ़ोन उठाइए। आपका फ़ोन बहुत ही देर से बज रहा है पासवान जी। अगर आपके पास 1 मिनट का समय हो तो प्लीज़ 1 मिनट समय निकाल के अब प्लीज़ बात कर लीजिए, वरना ये फ़ोन कट जाएगा पासवान जी और बाद में पछताना पड़ सकता है आपको। इसलिए कृपया करके 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए। मिस्टर पासवान साहब प्लीज पिकअप द कॉल। प्लीज फ़ोन उठाइए।